टाइपिंग स्किल टेस्ट, जो कि जिसका एग्ज़ाम आज था, जिसका फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका है। और फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम कंप्लीट होने के बाद मैं आपको थोड़ा सा रिव्यू दूँगा जिसका नेक्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम है। मेरा सेंटर तो नोएडा वासठ था, IU एंड डिजिटल जोन, जिसमें कीबोर्ड आपके लेनोवो के थे, जो कि अच्छे कीबोर्ड थे। और टाइपिंग पैराग्राफ बिल्कुल एकदम से आसानी था, और इसमें कोई दिक्कत नहीं थी इतनी ज़्यादा, ना कोई स्पेशल कीवर्ड था, ना कोई नंबर था, और ना कोई बड़े वर्ड्स थे। और नॉर्मल सा पैसेज था जिसको आपको माउस से 2 बार स्क्रॉल करना था और इजीली टाइप हो जाता था। हो गया था मेरा लगभग 8 मिनट के अप्रॉक्स। और आप 2 मिनट में उसका रिव्यू भी कर सकते हैं। पहले आपका टेस्ट स्टार्ट होने से पहले आपका सबसे पहले डेमो टेस्ट होगा 10 मिनट का, उसके बाद 3 मिनट आपको रेस्ट मिलेगा। रेस्ट के बाद आपका एक्चुअल टाइम स्टार्ट होगा, एक्चुअल टाइम। उसके बाद एक्चुअल टाइम स्टार्ट होगा, उसके बाद आप टाइम जब ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद 2 मिनट का ब्रेक आपको मिलेगा, उसके बाद सबमिट करना होगा। तो आज का रिव्यू यही है कि टाइपिंग टेस्ट बिल्कुल आसान है, आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। अगर आपकी स्पीड 30-31 के आसपास भी है तो आप इजीली उसको वहाँ कर लेंगे। प्रेशर में बिल्कुल भी ना आए, आप आराम से कर लेंगे। और अटेंडेंस का ये सीन है कि ऑलमोस्ट 90% के आसपास अटेंडेंस थी, सारे बच्चे एग्ज़ाम देने आए थे। और कट ऑफ का तो ये है कि कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते क्या होगा फाइनल कट ऑफ, बट टाइपिंग बहुत आसान है, आप आराम से टाइपिंग कीजिए। जिसका नेक्स्ट एग्ज़ाम है, बिल्कुल भी पैनिक मत होइए। और अटेंडेंस 100% के आप अप्रॉक्सी मान के चलिए, सारे बच्चे एग्ज़ाम देने आ रहे हैं। तो आप सबसे यही है कि आप अपना एग्ज़ाम बहुत अच्छे से दें, बिल्कुल भी पैनिक ना, ऑल द बेस्ट। इनका नेक्स्ट में एग्ज़ाम है। थैंक यू।